और यहाँ आपको बताएं कि तकरीब से खिताब में गवर्नर सिंह कामरान खान टिसूरी ने कहा कि मीडिया में सबसे पहला इंटरव्यू मेट्रोवन न्यूज को दिया गवर्नर सिंह की मेट्रोवन न्यूज के हवाले से तारीफी कलम कहते हैं कि मेट्रोवन न्यूज़ ने हमेशा आवाम की आवाज़ बुलंद की है कराची के मसाइल को उजागर करने में वन न्यूज हमेशा पेश पेश रहा मीडिया में सबसे पहला इंटरव्यू मेट्रोवा न्यूज को दिया है कराची के मसाइल को उजागर कर करने में मेट्रोव न्यूज पेश पेश रहा गवर्नर से कामरान खान टेसूरी का मेट्रोव न्यूज की जानब से ह्यूमेनिटी अवॉर्ड्स की तकरीब से खिताब मेरे लिए बाश इफ्तार है कि शहर की खबरों के हवाले से एक नुमाया नाम मेट्रो वन टीवी जो कि शहर भर बल्कि सिंध खसूस और पाकिस्तान की खबरों के हवाले से एक नुमाया नाम है कि ये हर बार इस शहर के लिए कुछ हमेशा नया करते हैं मेरे लिए बाई से इफ्तार है कि शहर की खबरों के हवाले से एक नुमाया नाम मेट्रो वन चैनल मेट्रो वन टीवी जो कि शहर भर बल्कि सिंध खसूस और पाकिस्तान की खबरों के हवाले से एक नुमाया नाम है मैं इनको ज़ाती तौर पर भी इनकी पूरी टीम को बहुत सालों से जानता हूँ कि ये हर बार इस शहर के लिए कुछ हमेशा नया करते हैं चाहे इनके हर साल की हलीम की दावत हो चाहे कोई ऐसी आफत चाहे वो फ्लड की सूरत में है सैलाब जदगान हो या कोविड के हवाले से तो मेट्रो वन टीवी हमेशा पेश पेश और सबसे आगे रहता है तो मैं उनकी तमाम इंतज़ामिया को बहुत मुबारकबाद देता हूँ और आज की भी इस तकरीब में जो इन्होंने ये कदम उठाया है मैं समझता हूं कि टी वी चैनल्स और भी बहुत हैं इस मुल्क में इस शहर में लेकिन जिन हजरात ने मुखिर हजरात ने सैलाब जदगान के लिए जो कदम बढ़ाया अपने महदूद वसाइल में और जिस तरह ने इन्होंने सब लोगों ने मिल के इस आफत से मुकाबला किया है उन लोगों को खराज तहसिन पेश करने के लिए जो मेट्रो वन टी वी का ये एक दाम है ये कदम है मैं इसको भी बहुत सहराता हूँ और ख़ास तौर पर उनकी जो इंतज़ामिया है जैसे डायरेक्टर न्यूज़ डॉक्टर बुलंद इकबाल साहब मैं इनका ज़ाती तौर पर भी प्रोग्राम देखता हूँ और मैं समझता हूँ कि जो उनकी बातें हैं जो उनकी तज्जिया है तो मुझे बहसीत गवर्नर सिंध भी उनसे बहुत सारी रहनुमाई मिलती रहेगी मैं उनसे वक्फन वक्फन बात करता भी रहूँगा बाकी भी जैसे हमारे दोस्त बल्कि मेरा बहुत ही प्यारा दोस्त आसिफ इकबाल जो आज से नहीं बल्कि पिछले पंद्रह साल से हमेशा हर एक के साथ ही इसका जो मिलनसारी है जो अखलाक है जिस मोहब्बत से ही हमें टी वी चैनल्स पर इन्वाइट करते रहे हैं तो मैं अपने दोस्त और भाई आसिफ इकबाल का भी बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ अख्तर शाइन साहब का फिर एक दफ़ा बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं ये समझता हूँ कि अगर ऐसे ही इवेंट इसी तरह की अवार्ड सेरेमनीज़ लोगों को किसी अवार्ड की ज़रूरत नहीं होती लोग चाहते हैं कि उनको एक्नॉलेज किया जाए उनकी हिम्मत बढ़ाई जाए